Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, my dear students, Dr. Bilal here. Today we will be studying about pharmacology. So what is pharmacology? It is the branch of science which deals with the study of interaction of drugs with the living organisms is known as pharmacology. तो pharmacology medical sciences का वो branch है जिसमें हम इंटरेक्शन ऑफ ड्रग्स को स्टडी करते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में जो इंटरेक्शन ऑफ ड्रग्स होता है दैट इज नोन एज फार्माकोलॉजी सो इट विल इंक्लूड द स्टडी ऑफ हिस्ट्री ऑफ द ड्रग्स जितने भी ड्रग्स है उसकी हिस्ट्री एट सोर्स कहाँ से ड्रग्स हम लेते हैं डिफरेंट प्रॉपर्टीज ऑफ द ड्रग्स ड्रग्स की जितनी भी प्रॉपर्टीज है दैट इज डिस्कस्ड इन फार्माकोलॉजी कंपोजिशन ऑफ द ड्रग्स इफेक्ट्स ऑफ द ड्रग्स absorption, excretion, digestion, biotransformation, uses, drug-drug interaction, etc. Drugs से related जितनी भी study है that is done in the branch of medical sciences that is known as pharmacology. So what is drug? Drug is a chemical agent that causes a change in the biological function in a living organism is known as drug. ड्रग जो है वो कोई भी केमिकल एजेंट जो आफ्टर द एडमिनिस्ट्रेशन बॉडी के बायोलॉजिकल फंक्शंस में चेंज लाते हैं दैट इज नोन एज ड्रग जैसा कि एनसेड्स है एनसेड्स सिंपली जो पेन किलर्स है जो ब्रोफेन है आइबुप्रोफेन है एट्सेट्रा वो जब हम लेते हैं तो दिस इज नॉन स्टीरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स तो बॉडी में जो भी प्रोसेस ऑफ इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन चल रहा होता है तो दे ब्लॉक डेट उन्हीं रिएक्शन को ब्लॉक करते थे प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को ब्लॉक करते इस तरह एंटी हाइपरटेंसियस जब हम लेते हैं ब्लड प्रेशर की जो मेडिसिन है जो दवाई आए तो वो बॉडी की जो ब्लड प्रेशर है उसको कम करते हैं तो अब ये इधर पे केमिकल एजेंट्स है लेकिन दे आर चेंजिंग द बायोलॉजिकल फंक्शंस सो दिस इज नोन एज ड्रग ड्रग में बी फाउंड इनसाइड द लिविंग ऑर्गेनिज्म अब ड्रग दो किस्म के which are found inside the living organism or they may be introduced into the body from outside. तो जो natural जो inside the body है वो hormones है neuro transmitters है जैसा कि hormones they are also chemical agents लेकिन body की जो biological functions होती है तो उनको change करते हैं या neuro transmitter तो they are present inside our bodies. While some drugs are introduced into the body from outsides these drugs which are introduced into the body from outside are known as xenobiotics wo drugs jo hum bahar se lete hain into the body they are known as xenobiotics jaisa ki antibiotics ho gaye antivirals ho gaye ye NSAIDs ho gaye antihypertensives ho gaye jitne bhi drugs jo bahar se hum administer karte hain into our bodies they are known as xenobiotics Receptor is defined as those molecules with which the drugs bind in living organisms regulating different functions are called receptors. अब चूंकि ये ड्रग जो है इसको तो हम एडमिनिस्टर करते हैं इसको हम बॉडी में इंट्रोड्यूस करते हैं लेकिन बॉडी में जाके इनके लिए कोई मालिक्यूल्स होते हैं जिनके साथ ये ड्रग्स आके कंबाइन होंगे और आफ्टर कम्बिनेशन विद द रिसेप्टर they will regulate different functions they will change the biological functions to biological functions mein change lane ke liye ya different functions ko regulate karne ke liye har drug ke liye ek receptor hota hai jiske sath wo bind hote so there are two types of drugs one is known as agonist and the other is antagonist agonist those drugs which bind with the receptors and causes its stimulation producing its effects are known as agonist agonist wo drugs hote jo aake receptor ke sath bind honge aur isi receptor ko stimulate karenge to jab isi receptor ko stimulate karenge to uske jo desired effects hote to wo produce honge to isi drugs ko they are known as agonist wo receptor jitne bhi functions ko कंट्रोल करेगा तो ये ड्रग आके उसी रिसेप्टर को जब स्टिमुलेट करेगा तो उसके सारे जो फंक्शंस होंगे जो इफेक्ट्स होंगे वो
प्रोड्यूस हो जाएंगे, तो दे आर नोन एज एगोनिस्ट. एंटागोनिस्ट दोज ड्रग्स विच बाइंड विद द रिसेप्टर लेकिन डोंट कॉज इट्स स्टिमुलेशन बट प्रिवेंट एगोनिस्ट फ्रॉम बाइंडिंग विद द रिसेप्टर. अब एंटागोनिस्ट भी आके रिसेप्टर के साथ अटैच होते हैं लेकिन दे डोंट कॉज इट्स स्टिमुलेशन, इसको स्टिमुलेट नहीं करेंगे. तो दोनों में ये डिफरेंस है. एगोनिस्ट विल स्टिमुलेट इट्स रिसेप्टर, एंटागोनिस्ट विल नेवर एवर स्टिमुलेट इट्स रिसेप्टर. सो देर आर डिफरेंट ब्रांचेज ऑफ फार्माकोलॉजी. द फर्स्ट ब्रांच इज फार्माकोकाइनेटिक्स. फार्माकोकाइनेटिक्स सिंपली डील्स विद द स्टडी ऑफ व्हाट बॉडी डज टू द ड्रग. अगर हमने एक ड्रग ले लिया, एक ड्रग एडमिनिस्टर किया किसी भी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से, तो बॉडी उस ड्रग के साथ क्या करेगी, तो उसी को हम स्टडी करते हैं इन फार्माकोकाइनेटिक्स. सो इट इज़ डिफाइंड एज द ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी विच डील्स विद द स्टडी ऑफ एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, बायो ट्रांसफॉर्मेशन एंड एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग्स इज नोन एज फार्माकोकाइनेटिक्स. फार्माकोकाइनेटिक्स फार्माकोलॉजी का वो ब्रांच है जिसमें हम ड्रग की एब्जॉर्प्शन, कि वो बॉडी में किस तरह एब्जॉर्ब हो गया फ्रॉम रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड टू द सिस्टेमिक सर्कुलेशन, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन के सिस्टेमिक सर्कुलेशन या ब्लड के थ्रू वो किस तरह बॉडी के हर सेल एंड टिश्यू में जाएगा, फिर उसकी बायो ट्रांसफॉर्मेशन जो बॉडी में डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस होंगे, उसकी मेटाबॉलिज्म होगी, उसको बायो ट्रांसफॉर्मेशन एंड देन एक्सक्रीशन ऑफ द ड्रग किडनीज और लिवर जब ब्लड ड्रग को एक्सक्रीट. तो ये सारे जो चार मेन मैकेनिज्म्स है, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, बायो ट्रांसफॉर्मेशन एंड एक्सक्रीशन, इसकी स्टडी को फार्माकोकाइनेटिक्स कहते हैं. सेकेंड ब्रांच डेट इज फार्माकोडायनामिक्स. फार्माकोडायनामिक्स इज डील्स विद व्हाट ड्रग डज टू द बॉडी. फार्माकोकाइनेटिक्स में हम पढ़ रहे थे कि बॉडी ड्रग के साथ क्या करती है. इन फार्माकोडायनामिक्स वी स्टडी के ड्रग जो है आफ्टर इट्स एब्जॉर्प्शन बॉडी पे क्या उसका असर होगा. तो इट डील्स विद द फिजियोलॉजिकल एंड बायोकेमिकल इफेक्ट ऑफ ड्रग्स ऑन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स एंड देयर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन. तो इसमें हम स्टडी करते हैं कि जब कोई ड्रग हम एडमिनिस्टर करते हैं इन टू द बॉडी, तो बॉडी पे उसके जो फिजियोलॉजिकल एंड बायोकेमिकल इफेक्ट होते हैं और उसकी जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है, तो देयर स्टडी इज नोन एज फार्माको डायनामिक्स. थर्ड ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी दैट इज फार्माको थेरापीटिक्स. सो इट इज द ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी विच डील्स विद द स्टडी ऑफ यूज ऑफ ड्रग्स फॉर द प्रिवेंटिंग एंड ट्रीटमेंट ऑफ द डिजीज. तो फार्माकोथेरेप्यूटिक्स में हम स्टडी करते हैं कि एक ड्रग को हम किस तरह यूज़ करते हैं एक डिजीज़ को प्रिवेंट करने के लिए, एक डिजीज़ को से अपने आप को बचाने के लिए एंड फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ डिफरेंट डिजीजेस. टॉक्सिकोलॉजी इट इज़ द ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी विच डील्स विद द स्टडी ऑफ एडवर्स एंड टॉक्सिक इफेक्ट्स ऑफ द ड्रग्स ऑन द लिविंग ऑर्गेनिज्म. जो भी ड्रग हम एडमिनिस्टर करते हैं टू द बॉडी, एड हैज हम साइड इफेक्ट्स और टॉक्सोलॉजिकल इफेक्ट्स. जब उसका डोज ज़्यादा लिया जाए तो उसके टॉक्सिकोलॉजिकल इफेक्ट्स और एडवर्स इफेक्ट्स की स्टडी को दैट इज नोन एज टॉक्सिकोलॉजी. क्लिनिकल फार्माकोलॉजी इट इज़ द ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी विच डील्स विद द स्टडी ऑफ ड्रग्स यूज बाई ह्यूमन बींग्स. तो क्लिनिकल फार्माकोलॉजी में हम सिर्फ उन्हीं ड्रग्स को स्टडी करते हैं जो ह्यूमन बींग्स यूज़ करते हैं फॉर द ट्रीटमेंट एंड प्रिवेंशन ऑफ देयर डिजीजेस. फार्मेसी फार्मेसी इज द ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी विच डील्स विद प्रिपरेशन, कंपोजिशन, डिस्पेंसिंग एंड प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ द ड्रग्स. तो फार्मेसी और फार्माकोलॉजी में ये डिफरेंस है. फार्माकोलॉजी में हम ड्रग से रिलेटेड जितने भी सोर्स है, एब्जॉर्प्शन, एक्सक्रीशन, कंपोजिशन सब कुछ पढ़ते हैं, लेकिन फार्मेसी में हम सिंपली उसकी प्रिपरेशन, कि ड्रग को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, उसकी कंपोजिशन किया गया, उसको फिर कैसे डिस्पेंस और उसकी यूटिलाइजेशन की जाती है. सो दिस इज नोन एज फार्मेसी. सो दिस वॉज ऑल अबाउट इंट्रोडक्शन टू फार्माकोलॉजी, इट्स ब्रांचेज, ड्रग एगोनिस्ट एंड एगोनिस्ट.